तो हम लोग जा रहे हैं सनम फॉल। रास्ता बहुत ही भयंकर है। सब तरफ गड़ा ढोड़ा। देखो देखो, बच के बच के। रास्ता तो जबरदस्त हो, पक्का वाला है को। सब तरफ ने जंगले भरल हो, जब पूरा मार काट होला, पूरा किडनैप उडनैप होला है बगल में। जाते आराम से संभल के जाए तो यहाँ रास्ता के तो ठिकान नहीं हो। रास्ता मैंने जबरदस्ती बना ले थोड़ा। करे हम पूरा देख नहीं, एक कर्मा बस फिसल गए नहीं, पूरा नदिये में जाए गिर भी है नहीं। जबरदस्त था। और हिने तो और है भी है, पूरा गाढ़ा हुई, इन्हें लुड़ाइए जाए। बस बस एक खान तो उतर जाते ले आराम से। पानी आवला उसने हवा कर ले। एकदम ऊपर का नज़ारा देखी तो एकदम लगता बस जन्नत में आ गई है पूरा। दोस्त बहुत फिसलन है, आराम से संभल को उतरना पड़ रहा है। बहुत हैवी गड़ा ढोड़ा है। देख के एक कहाँ फिसलेंगे तो डायरेक्ट गड्ढा में जाएंगे, लाशों में मिलने आए मिलेगा, कोई खोजने भी नहीं आएगा। हाँ तो दोस्ती माने हम पहुँच गए है। दिक्कत है अभी थोड़ा थोड़ा पानी गिरेला है, ज़्यादा पानी तो नहीं है। पूरा गर्मी वाला फीलिंग आवेला हो यहाँ, कहीं चढ़े कर उतर के फाइट गए है, पूरा पूरा थक गलो है। अरे हमारे साथ जे रहो बचुआ वो तो बहुत तेज हो, पहले उतर गलो। पानी नहीं हो लागू सनम फॉल, ये एकदम पानी कर कंगाली में हो। इससे ज़्यादा तो घोड़ा मुतता है।